हड्डियों की कमजोरी, दर्द, कट कट की आवाज आना और नसों की कमजोरी दूर करें। क्या खोखली हो चुकी है आपकी हड्डियां? क्या हर वक्त आती है आपकी हड्डियों से कट कट की आवाज? क्या आपके भी जोड़ों में दर्द रहता है? घुटने में दर्द के कारण चलना फिरना मुश्किल हो रहा है? आखिर क्या कारण है आपके शरीर में हो रही कमजोर नसों का? और कैसे बचा जा सकता है कमजोर हड्डियों और नसों में होने वाली गंभीर बीमारियों से? क्या आप जानते हैं इनके कारण और उपाय? अगर नहीं तो घबराइए मत, क्योंकि आज ऐसे ही कुछ सवालों के जवाब हम आपको देंगे अपने इस वीडियो के माध्यम से। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक। दोस्तों, हड्डियां हमारे शरीर का वो हिस्सा है जिनके दम पर आज हम सीधे खड़े होने की ताकत रखते हैं। अगर हड्डियां ना हो तो शरीर बस एक मांस का टुकड़ा बनकर रह जाएगा। लेकिन क्या होगा अगर आपके शरीर की यही हड्डियां कमजोर होने लग जाएं? आज जिस तरह से हमारा खान पान बदल चुका है, उस हिसाब से तो वो दिन दूर नहीं है जिस दिन हमारी हड्डियां हमारा साथ देना छोड़ देंगी। क्योंकि हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए सबसे जरूरी होते हैं कैल्शियम और विटामिन डी, जिसकी मात्रा नए दौर के नए खान पान में कम ही देखी जाती है। जबकि हमारे शरीर को हर रोज लगभग 1000 से 1200 मिलीग्राम कैल्शियम और लगभग 600 से 800 IU विटामिन डी की जरूरत होती है। लेकिन शायद ही कोई है जो आज इस मात्रा को अपने खाने पर रोज ऐड करता होगा। और इसी कारण कहीं ऐसा तो नहीं कि आपकी हड्डियां भी कमजोर हो रही हैं और आप बस उससे होने वाली परेशानियों को इग्नोर कर रहे हैं। क्योंकि दोस्तों, अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आप बहुत बड़ी मुसीबत मोल ले रहे हैं। और इतना ही नहीं, हड्डियों के साथ हमारे शरीर की नसें भी कमजोर होती जा रही हैं, जो ना सिर्फ हमारे शरीर में होने वाली तकलीफों को बढ़ा रही हैं, बल्कि हमारी जिंदगी को हर दिन कम कर रही हैं। तो ये तो आपने जान ही लिया कि हड्डियों के कमजोर होने का एकमात्र कारण होता है शरीर में कैल्शियम और विटामिन डी का कम होना। लेकिन इस दौरान आपके शरीर में किस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं, ये हम आपको बता देते हैं। हड्डियों के साथ ही पीठ में होने वाला दर्द उस वक्त बढ़ जाते हैं जब विटामिन डी की कमी हो जाने पर कैल्शियम हमारे शरीर में नहीं पहुंच पाता। तो ऐसी सिचुएशन में हड्डियों, मांसपेशियों यानी कि मसल्स और दांतों के अंदर कैल्शियम की कमी होने लगती है। यानी कि अगर आपकी हड्डियों में दर्द, जोड़ों में दर्द या लगातार पीठ में दर्द रहता है, तो ये विटामिन डी की कमी की तरफ इशारा करते हैं। ऐसे में आप अपने खाने पीने में बदलाव करके विटामिन डी और कैल्शियम की कमी को बिना किसी सप्लीमेंट्स के ही पूरा कर सकते हैं। क्योंकि प्रकृति ने हमें पहले से ही खाने पीने की ऐसी बेहतरीन चीजें दी हैं जिनमें पहले से ही ये सब जरूरी पोषक तत्व मौजूद हैं। और इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है सोयाबीन का, जो कि विटामिन डी का एक बहुत अच्छा सोर्स माना जाता है। आप अपनी डाइट में सोयाबीन से बने प्रोडक्ट्स जैसे कि टोफू, सोया मिल्क, सोयाबीन से बने स्नैक्स और सोयाबीन की सब्जी शामिल कर सकते हैं। और बता दें कि सिर्फ सोया मिल्क से बने टोफू की एक कटोरी से आपको लगभग 39% विटामिन डी मिल सकता है। अगर आप आसानी से अपनी डाइट में कैल्शियम ऐड करना चाहते हैं तो दूध से ज्यादा अच्छा ऑप्शन और कुछ नहीं हो सकता है। क्योंकि शायद आपको नहीं पता, लेकिन सिर्फ 250 ml दूध के गिलास में लगभग 300 मिलीग्राम कैल्शियम पाया जाता है, जो कि हमारे शरीर के लिए कैल्शियम की रोजाना जरूरत को करीब 25% तक पूरा करने में सक्षम होता है। आप चाहें तो सर्दियों के समय गर्म दूध में एक चुटकी हल्दी मिलाकर भी पी सकते हैं, क्योंकि हल्दी आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। तो वहीं धूप को विटामिन डी का एक अच्छा और नेचुरल सोर्स माना गया है। इसके लिए आपको सूरज उगने के बाद से लेकर सिर्फ 11 बजे तक ही धूप लेनी है। अगर आप सिर्फ 15 मिनट के लिए भी कम कपड़ों में अपने शरीर को धूप लगवाते हैं तो काफी हद तक विटामिन डी की कमी पूरी हो जाती है। क्योंकि हमारे शरीर को लगभग 80% विटामिन डी सिर्फ धूप से मिलता है और बाकी के बचे हुए 20% की पूर्ति खाने से होती है। तो वहीं जो लोग नॉन वेजिटेरियन है और मीट के साथ सी फूड खाने का शौक रखते हैं, तो उनका ये नॉन वेज खाना भी काफी हद तक उनके शरीर में विटामिन डी की कमी को पूरा करता है। क्योंकि सिर्फ 10 ग्राम मीट से ही आपको 10 IU विटामिन डी मिलता है। तो साथ ही इसके अलावा आप कैल्शियम और विटामिन डी के लिए ओट्स, साबुत अनाज, दही, मशरूम और अंडा आदि भी खा सकते हैं। क्योंकि इनसे न सिर्फ आपकी हड्डियां मजबूत होंगी, बल्कि हड्डियों में होने वाले दर्द से भी राहत मिलेगी। और अगर इसके अलावा आप विटामिन डी और कैल्शियम के और भी बेहतरीन सोर्स जानते हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, अगर आपकी हड्डियों से अक्सर कट कट की आवाज आती है जिसका कारण आप समझ नहीं पाते हैं, तो बता दें कि फिलहाल अभी तक तो इसे हड्डियों में होने वाली कमजोरी से ही जोड़ा जाता है।
कई बार बढ़ती उम्र के साथ भी हड्डियों में ऐसी आवाजें आने लगती हैं, जिसे क्रैकिंग या पॉपिंग भी कहा जाता है। लेकिन एक्सपर्ट्स का कहना है कि ऐसा कई बार मसल्स में खिंचाव पड़ने या बॉडी में स्ट्रेस होने के कारण भी होता है, और अगर सही वक्त रहते इससे छुटकारा ना पाया जाए तो इससे आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी बीमारियां होने का खतरा बढ़ जाता है। तो इसके लिए सबसे पहले तो जरूरी है कि आप अपनी फिजिकल एक्टिविटी को सही दिशा में बढ़ाएं। इसके लिए आप योग एक्सरसाइजेज या कम वक्त होने पर सिर्फ स्ट्रेचिंग भी कर सकते हैं, क्योंकि फिजिकल एक्टिविटी आपकी हड्डियों में चिकनाई को बनाए रखने में मदद करते हैं। इसलिए हर हफ्ते कम से कम 150 मिनट तक एक्सरसाइज करने की कोशिश जरूर करें। और अगर आपको अपनी उंगलियां, गर्दन आदि चटकाने की आदत है तो ऐसा बिल्कुल ना करें, क्योंकि कई बार ऐसा करने से हड्डियां कमजोर हो जाती हैं और उनमें चोट लगने का खतरा बढ़ जाता है। इसलिए जब भी आपका ऐसा कुछ करने का मन करे तो आप स्ट्रेचिंग का सहारा ले सकते हैं। दोस्तों, एक्सपर्ट के अकॉर्डिंग अगर बात करें नसों में होने वाली कमजोरी की, तो ये कोई आम बात नहीं है और ना ही इसे हल्के में लेना चाहिए, क्योंकि कई बार ये हमारे शरीर में कई बड़ी बीमारियों को न्योता दे देती है। तो वही नसों में कमजोरी शुगर बढ़ने के कारण भी हो सकती है, और कई बार अलग अलग बीमारियां शरीर के अलग अलग हिस्सों के नसों को कमजोर बनाती हैं, जैसे कि मोटर न्यूरॉन बीमारी। ये बीमारी दिमाग को सिग्नल भेजने वाले नसों को कमजोर बनाती है। तो वहीं मल्टीपल स्क्लेरोसिस और गिल्लन-बर्रे सिंड्रोम जैसी बीमारियां इम्यून सिस्टम पेरिफेरल नसों को कमजोर कर देती हैं। कई बार शरीर में दवाइयों के साइड इफेक्ट्स और जरूरी पोषक तत्वों की कमी भी नसों को कमजोर बना देती है। ऐसे में आप विटामिन, मैग्नीशियम और ओमेगा 3 फैटी एसिड से भरपूर चीजों को अपनी डाइट में शामिल करें। विटामिन के लिए आप पालक, स्वीट पोटैटो, पपीता, दही, सोयाबीन, दूध, गाजर आदि खा सकते हैं। मैग्नीशियम के लिए आप एवोकाडो, डार्क चॉकलेट, कद्दू के बीज और तिल को खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वहीं अलसी, अखरोट, मूंगफली और चिया सीड्स में आपको भरपूर मात्रा में ओमेगा 3 फैटी एसिड मिल जाएगा। और हाँ, खाने में सेंधा नमक का इस्तेमाल करना ना भूलें, क्योंकि सेंधा नमक शरीर में मांसपेशियों और नसों के बीच के संतुलन को बनाने में मददगार साबित होता है। लेकिन अगर इन सब उपायों के बाद भी आपको आराम नहीं मिलता है तो अपने डॉक्टर से संपर्क करना ना भूलें। देखा आपने कि कैसे आप अपने जीवन के खान पान के तरीकों में छोटे छोटे बदलाव लाकर बड़ी बड़ी बीमारियों से बच सकते हैं। इसलिए कोशिश करें कि ऐसा खाना खाएं जिसमें आपके शरीर को भरपूर मात्रा में विटामिन और मिनरल्स मिलता रहे, क्योंकि इलाज से बेहतर है सावधानी। इसलिए अच्छा खाइए, खुद भी स्वस्थ रहिए और अपनों को भी स्वस्थ रखिए। तो दोस्तों, ये थे हड्डियों और नसों के कमजोर होने के कारण और उनसे बचने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली सभी चीजों से जुड़ी जरूरी जानकारियाँ, जो कि हमने इंटरनेट के माध्यम से और एक्सपर्ट्स की राय से जुटाई हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब करने के साथ ही इसे अपने दोस्तों और करीबियों के साथ शेयर करें, ताकि उन तक भी ये जानकारियां पहुंच सके और वो भी वक्त रहते अपने शरीर द्वारा दिए जा रहे संकेतों को समझकर अपना इलाज शुरू कर पाएं। और हाँ, हमारे फेसबुक पेज को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। धन्यवाद।